आज हम लोग अनबॉक्स करेंगे ये रूबिक्स क्यूब, जो छनक द स्मार्टेस्ट किड ये, और ये हमें पड़ा है 200 रुपीज़ का। मेड इन इंडिया। चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। ओके, नॉर्मल रूबिक्स क्यूब से थोड़ा अलग है। यहाँ आप सर्कुलर देख सकते हैं और यहाँ पे रेक्टेंगुलर शेप है और मूवमेंट बहुत ही सॉफ्ट है। एक हाथ से भी मैं इजीली इसको मोड़ सकता हूँ। और एज लिखा हुआ है इसमें 8+, और ऐसा कुछ डिटेल्स तो है नहीं, बट ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा। 200 रुपीज़ में आपको एक ब्रांडेड रूबिक्स क्यूब मिल जाएगा। ओके।